अगर मैं वेस्टर्न कंट्री या ईस्टर्न कंट्री में ड्राइव कर रहा होता तो मेरे झाट में और पैरों पे तेल लगाते रोज। क्यों भाई आपकी झाटें देखो कितनी सूखी हो गई, तेल लगा दूं। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उधर पैसे की वैल्यू है, पर मैन पॉइंट तो क्या उधर पैसा ज़्यादा है। इधर बहन की लोड़ी हम लोग मेहनत करते हैं पर हमें ना पैसा मिलता है उतना, और मेहनत 24 घंटे में साले 28 घंटे गाड़ी चलवा लेते हैं मादर चौथ कहीं के। उसके बाद कहते हैं गाड़ी लेट हो गई, वो हो गया, ड्राइवर का माँ का भोसड़ा। में तेरी माँ की चूत बहन के लोड़े भोसड़ी वाला साला दल्ला। पैसे ड्राइवर के तुम मारो है बहन के लंडे, 7-8 हज़ार रुपये चक्कर का मिलता है, उसमें तुम अपनी माँ चुदवाते हो। ले उसको 2,000 रुपये कैसे बच गया है बहन के लंडे। कौन है बे तू? वो पैसा साला रोटी खा के ना बचाए, कैसे भी करके बचाए, तू मादर चौथ उसमें से भी पैसा कटौती काटेगा। अरे बहन के लोड़े 50-50 आदमी तूने रखे है ना कंपनी के अंदर, उसने तो नहीं रखे ना। वो तो 50 आदमी का तू उसमें बोलता है कि मैं 50 आदमी की सैलरी दे रहा हूँ, पर बहन के लंडे ये बात को नोटिस करा कि वो अकेला ड्राइवर साला गाड़ी चलाते हैं, जितने ड्राइवर हैं वो तेरी कंपनी को सैलरी ये सब कुछ देते हैं। बहन के लोड़े सब मादर चौथ है। बहुत कम मालिक अच्छे होते हैं पर उनको ड्राइवर बुरे मिलते हैं बहन चौथ। हमारा वाला भी बड़वा है साला, कोई बड़ा आदमी नहीं है, अपने आप को दिखाता है मैं करोड़पति हूँ। साला दीपावली पे मिठाई का डब्बा तक नहीं दिया। एक कंबल दे दिया, पीछे रखा है कंबल, ये देखो, वो भी मैंने मांगा है तब दिया है। भोसड़ी का बीमार हुआ, 20 लाख रुपए हॉस्पिटल में लगा दिए। अबे भाई ड्राइवरों को भी दान पान दे देता, वो दुआ ही करते, पर वो तो समझता है ये तो चोर है। हाँ बहन चो तेरी साली की गांड मारते थे ना,